नमस्ते दर्शकों, जय सिया राम। आज की बात में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है जो है कि एसी। जैसे हम गाड़ी को बंद चालू करते हैं तो एसी में से एक नॉइस आता है, कट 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 कट। तो आजकल जितनी भी नई गाड़ियां ऐसी आ रही हैं, ये है टाटा सफारी। ऐसा ही जो है कि i20 में आता है, फ्लूडिक में आता है, हुंडई की गाड़ियों में आता है, होंडा में आता है। जैसे हम चाबी को बंद करते हैं तो उसका जो एयर का ब्लो होता है वो घुमा के बाहर की तरफ करके रखता है गाड़ी। जैसे हम उसको गाड़ी को स्टार्ट करने जाते हैं तो वापस वो वेंटिलेशन को बंद करता है और एयर का प्रेशर, एयर का जो फ्लो होता है वो हमारे सामने आने के लिए उसमें गियर होता है। तो बहुत से हमारे जो दर्शक हैं, हमारे जो कस्टमर हैं, उनका कंप्लेंट होता है कि राजू भाई, जैसे हम गाड़ी को जो है स्टार्ट करने के लिए आते हैं, जैसे हम चाबी बंद करते हैं तो उसमें से कट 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 आवाज़ आता है। उसके बाद जब गाड़ी को हम चालू करने जाते हैं फिर उसमें से कट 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 आवाज़ आता है। तो उसमें क्या होता है, इसका जो हवा का पोजीशन है, एयर ब्लो जो होता है एसी का, जो हम पोजीशन चेंज करते हैं नीचे ऊपर इधर उधर, जो है फ्रंट में नीचे, उसमें एक गियर होते हैं। मतलब इसमें डबल गियर है। एक तो जो है कि इसका वेंटिलेशन फ्लैप है, खोलने के लिए रहता है। एक पोजीशन हवा घुमाने का रहता है। तो जो हवा घुमाने वाला पोजीशन होता है वो गियर, कभी उसका सर्किट ख़राब होता है, कभी मोटर ख़राब होता है, कभी उसके अंदर गेट टूट जाता है। लेकिन बहुत कस्टमर का ऐसा रहता है कि कुछ इंजन में से आवाज़ आ रहा है। जैसे हम गाड़ी को चाबी देते हैं तो कुछ ऐसा शॉर्ट सर्किट हो रहा है, मतलब कंफ्यूज रहते हैं, क्या चीज़ है उनको पता नहीं है। तो अभी हमने जो है ये टाटा सफारी है, इसका हमने जो है कि उसका एयर एयर पोजीशन चेंज करने वाला गियर हमने बदली किया। तो वो जो है कि मतलब कि बहुत से जो हमारे गाड़ी चलाने वाले दर्शक हैं, उनको एक क्वेश्चन रहता है कि ये क्या है। तो हम लोग तो बहुत बार गाड़ियों को चेंज किए हैं, लेकिन आज मुझे ध्यान में आया तो मैं बोला चलो इसके ऊपर जो है एक जो है कि हम सलाह देंगे, सजेशन देंगे। और ताकि जो है कि हमारे जो दर्शक हैं, गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी को जब हम बंद करते हैं या स्टार्ट करते हैं, गाड़ी स्टार्ट होने के पहले उसमें कट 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 आवाज़ आता है। तो ये जो है कि एयर ब्लो वेंटिलेशन का गियर जो है अंदर से टूट जाता है। तो ये जो मैंने बदली किया वो मैं आपको दिखाऊंगा कि वो कहाँ पे आता है और ये क्या चीज़ है। जैसा कि ये है, अभी हमने ये बदली किया ये गियर जो है कि ख़राब हो गया था। और ये जो है कि एयर ब्लो पोजीशन चेंज करने वाला गियर है। और इसी से जो है जब हम गाड़ी को जो है बंद करते हैं या स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट होने के पहले ही आता है और बंद करने के बाद कट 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 आवाज़ आता है, क्योंकि उसका जो है कि इसका जो वेंटिलेशन ओपन करता है और वो हवा का पोजीशन नीचे करता है। तो जो है कि ये छोटा सा जो है कि प्रॉब्लम था इसमें, तो मैं बोला हम अपने दर्शकों को बताएं ताकि उनको ये डिटेल में पता लगे। ये कहाँ लगा है धर्मेंद्र, वो दिखाओ, वो पोजीशन कहाँ पे है, वो जो है कहाँ पे है धर्मेंद्र, बताओ। वो दिख रहा है ना वो तुम्हारे सामने उसको? ठीक है। तो ये जो है हम लोग अभी बदली किए और अब जो है हम ये बात को समाप्त करेंगे। तो ऐसे ही जो है एक छोटे छोटे जो है कि टिप्स हैं, सलाह हैं और छोटी छोटी जो है कि ये बातें हैं, और ये हम आपको डेली बेसिस पे बनाते हैं कि कुछ न कुछ जो है आपको बताएं और बस आपके बीच बने रहें। अब इस वीडियो को हम यही समाप्त करेंगे और फिर हम कल एक नया सुझाव के साथ आपके साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप जो है कि सावधान रहें, सजग रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, और हम आपसे विदा लेते हैं। नमस्ते, जय सिया राम।